अरे चलो मैं इस बच्चे को खा लेता हूँ। अरे बाप रे, एक मॉन्स्टर बच्चे को खाया है। चलो मैं इसको मारता हूँ। अरे मैं तो सांप हूँ। चलो मैं इसको गोली मारता हूँ। अरे मैं तो एलियन हूँ। लेकिन इसके आगे देखने से पहले अगर तुम अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं मानूंगा कि तुम अपने पापा से प्यार नहीं करते हो। चलो अब मैं इस लास्ट वाले को गोली मारता हूँ, उससे पहले लाइक करो। ये ले। अरे ये रहा बच्चा, अब मैं इसे पिंजरे में बंद करता हूँ।